इंसानों का बेसिक नेचर बंदर के जैसा नहीं है क्या? इस बात को हम समझ क्यों नहीं पाते हैं? इंसान भी तो अंदर से बंदर ही है। तो इंसानों को बंदरों की तरह देखो, तो आपकी 99.99% प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। और ये कोई इल्यूजन नहीं है, ये कोई पेपटॉक नहीं है जो मैं आपको दे रहा हूं, ये फैक्ट है। बायोलॉजिकली, साइकोलॉजिकली अगर इंसान को आप ध्यान से समझोगे, खुद को अगर आप ध्यान से समझते हो, तो अपने में और एक बंदर में ज्यादा फर्क नहीं पाओगे। बस हमने कपड़े पहने हुए हैं, थोड़ा सा बाहर से ऐसे दिखा रहे हैं कि हम कुछ अलग हैं, बट फंडामेंटली सब बंदर है। ये वर्ड मैं इसलिए यूज कर रहा हूं क्योंकि ये बहुत ही ऐसा वर्ड है जिसको सुन करके हमको हंसी आती है,